वेरी गुड मॉर्निंग डियर फ्रेंड्स। मैं डॉक्टर सचिन कुशवाहा आज डिस्कस करने वाला हूँ एकोनाइट को हमें कफ़ की कंडीशन में कब देना है। दोस्तों, एकोनाइट का जो कफ़ होता है ड्राई हॉयर्स सफोकेटिंग, यानी इसमें जो है खांसी आने पे किसी भी प्रकार का कोई कफ़ नहीं निकलेगा, ड्राई कफ़ रहता है। इसके बाद सफोकेटिंग कफ रहता है, यानी पेशेंट की सांस फूलने लगती है। लाउड रफ क्रोकिंग, यानी जो खांसी रहेगी बहुत ज़्यादा तेज़ी से खांसेगा, हल्की खांसी नहीं रहेगी, लाउड बहुत तेज़ खांसी रहेगी। इस प्रकार की खांसी से खांसेगा, तेज़ आवाज़ में खांसेगा। मैंने आपको एक्टिंग करके भी दिखा दी। इसके अलावा विस्लिंग, रिंगिंग विस्लिंग ऑन एक्सपायरेशन, जब पेशेंट सांस लेगा तो सीटी बजने की आवाज़ आएगी। जब पेशेंट सांस लेगा तो उसे आपको सीटी बजने की आवाज़ सुनाई देगी। बहुत तेज़ खांसेगा, किसी भी प्रकार का कोई एक्सपेक्टोरेशन, कोई भी पदार्थ नहीं निकलेगा, कफ नहीं निकलेगा। ऐसा सेम कंडीशन जो है सांस बाहर छोड़ने पे सीटी जैसी आवाज़ कॉस्टिकम के कफ में आती है। और अगर पेशेंट सांस लेता है और वहाँ पे सीटी की आवाज़ सुनाई देती है, आपको सीटी जैसी आवाज़ सुनाई देती है, तो ये स्पॉन्जिया टोस्टा का कफ है। तो इस प्रकार से आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। और ये जो कफ है सबसे इम्पॉर्टेंट एक्यूट कंडीशन के कफ है जो, तो वहाँ पे आपको एक्साइटिंग कॉज देखना है। कहाँ पे? फ्रॉम ड्राई कोल्ड वाइंड और ड्राफ्ट ऑफ एयर, यानी हवा लगने के कारण, ड्राई कोल्ड एयर लग जाने के कारण, पेशेंट कहीं घूमने गया उसके बाद से उसे खांसी आने लगी, तो वहाँ पे हमें यूज़ करना है एकोनाइट। तो दोस्तों, ये डिस्कस किया आज हमने आपसे कफ। इसके बाद मैं आपके साथ आज एकोनाइट एंड करूँगा और एकोनाइट के बारे में और कुछ बातें बताऊँगा कि दोस्तों एकोनाइट प्रिस्क्राइब करने से पहले मास्टर हनीमन ने कहा कि हमें माइंड सिम्टम्स को ज़्यादा ध्यान देना है। इसके अलावा एकोनाइट एक ऐसी मेडिसिन है जिसको हमें किसी भी अन्य मेडिसिन के साथ अल्टरनेट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर वो केस एकोनाइट का है तो एकोनाइट से बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपको टाइफाइड के केस में एक्साइटिंग कॉज नहीं मिल रहे हैं जो इम्पॉर्टेंट है एकोनाइट प्रिस्क्राइब करने के लिए, तो वहाँ पे आपको एकोनाइट नहीं देनी है। इन द फर्स्ट स्टेज ऑफ टाइफाइड यू कैन प्रिस्क्राइब एकोनाइट सिंगली, बट देयर आर इम्पॉर्टेंट थिंग इज़ प्रेजेंस ऑफ एक्साइटिंग कॉज, यानी वहाँ एक्साइटिंग कॉज मिलना चाहिए। एक्साइटिंग कॉज एक्सपोजर टू ड्राफ्ट ऑफ कोल्ड एयर, ओके, फियर, फ्राइट एंड checked perspiration. These are the exciting cause which must be present in the case for prescribing in the typhoid fever. इसके अलावा मोडेलिटीज़ अगर देखें, आप जानते हैं इवनिंग एंड नाइट में बहुत ज़्यादा एग्रावेशन होता है, वार्म रूम में भी एग्रावेशन होता है एकोनाइट को, और जब वह बिस्तर से उठता है तब भी उसकी कंप्लेन बढ़ती है। लाइंग ऑन अफेक्टेड साइड, यानी जब अगर वह तो जिस पार्ट में प्रॉब्लम है अगर उसमें लेटता है उसमें भी उसकी प्रॉब्लम जो है बढ़ती है। और यही चीज़ हिपरसल्फ और नक्स वास्केटा में भी है कि अगर जिस पार्ट में, बॉडी पार्ट में अगर प्रॉब्लम है उसमें अगर वो लोग लेटते हैं तो उनकी प्रॉब्लम बढ़ जाती है। एम्लियोरेशन की बात करें तो एकोनाइट को इन ओपन एयर एम्लियोरेशन मिलता है कंप्लेंट्स में। ऐसा एल्यूमिना, मैककार्ब, पल्सेटिला और सबाइना में भी देखने को मिलता है। एल्यूमिना, मैककार्ब, पल्सेटिला और सबाइना में भी ये चीज़ देखने को मिलती है कि उनका ओपन एयर एम्लियोरेशन होता है। उनको डिफ्रेंशिएट हमें करना पड़ेगा कि यहाँ पे कौन सी पेशेंट को मेडिसिन देनी है। अगर कंप्लीमेंट्री रिलेशनशिप की बात की जाए एकोनाइट की, तो वहाँ पे कॉफिया इन फीवर एंड स्लीपलेसनेस में जो है
और दर्द में ये एक दूसरे के कम्प्लीमेंट्री हैं, एकोनाइट और कॉफिया, फीवर, स्लीपलेसनेस और दर्द में। इसके अलावा अर्निका के ट्रॉमेटिज्म वाले केस में भी जो है ये कम्प्लीमेंट्री का काम करती है अर्निका के साथ। अगर किसी को चोट लगी है तो वहाँ पे आप अर्निका देते हैं, बट देयर इज़ एकोनाइट इज़ कम्प्लीमेंट्री। वाई? बिकॉज देयर इज़ अ फियर, इफ देयर इज़ एक्सीडेंट द पेशेंट इज़ इन द फियर कंडीशन, फ्राइट कंडीशन, एंजियस कंडीशन, तो एकोनाइट इज़ कम्प्लीमेंट्री देयर। इस सेंटेंस को पढ़ने के बाद डॉक्टर एस.सी. मिश्रा का एक केस मुझे याद आ रहा है कि पेशेंट को चोट लगने के बाद जो है बहुत दिनों से दर्द नहीं जा रहा था और उन्होंने एकोनाइट प्रिस्क्राइब किया था और एकोनाइट से उसमें रिलीफ मिला था। एंड इट इज़ complementary for sulfur in all cases, okay, but it is rarely indicated in the fever where eruption come out। अगर किसी फीवर की कंडीशन में eruption आ जा रहे हैं तो वहाँ पे एकोनाइट रेयरली इंडिकेट होती है। एकोनाइट इज द acute of sulfur and both proceed and follow in acute inflammatory कंडीशन, यानी एकोनाइट और सल्फर जो है एक दूसरे के कम्प्लीमेंट्री है और वो एक दूसरे को फॉलो करते हैं एक्यूट इन्फ्लामेटरी कंडीशंस में। यानी कि अगर आपने एकोनाइट दिया है, केस में आराम मिला है, लेकिन अब जो है केस जो है उसमें पूरा रिलीफ नहीं मिल रहा, तो वहाँ पे आप सल्फ़र भी प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। तो दोस्तों आज इतना ही। आशा करता हूँ कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपके लिए यूज़फुल होगी। अगर आपका किसी भी प्रकार का सवाल है, आप किसी भी प्रकार के टॉपिक पे वीडियो मुझसे चाहते हैं तो आप ज़रूर कमेंट करें, मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें जिससे ये जानकारी उन तक पहुंच सके, और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी जानकारियाँ लगातार लाता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों।